मैं अपने बड़ों का काबिर का एहतराम करता हूँ, लेकिन मैं नमूना सिर्फ अपने नबी को बनाता हूँ। एहतराम सबका है, इख्तलाफ भी होता है लेकिन अदब के साथ हो। लेकिन हमारा जिससे इख्तलाफ होता है उसको गालियां देने लग जाते। ये क्या इल्म तुमने सीखा, ये क्या तुम्हारी दीनदारी है? जिसकी जुबान काबू में नहीं वो तो इंसान ही नहीं है। गाली का जवाब गाली होता है? मेरे नबी ने कभी गाली दी किसी? इन्नहु लसाहिरुन कज़्ज़ाब, आपने जवाब दिया? बच्चों, नबी मुस्बत होते हैं, मुस्बत। नबी से जुड़ो, बुजुर्गों का एहतराम करो, जुड़ो अपने नबी के साथ। कोई बुजुर्ग कितना ही अजीम हो वो कमी से खाली नहीं हो सकता है। लिहाजा जुड़ने के लिए सिर्फ मेरे नबी की हस्ती है जो हर ऐब से अल्लाह उनको पाक बनाया। लिहाजा अगर ये तुम करोगे तो सारी दुनिया की मोहब्बत तुम्हारे दिल में आ जाएगी, सबसे नफरत